हेलो फ्रेंड्स, टेस्टी फूड विद उत्कर्षा में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं उत्कर्षा और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं क्रिस्पी सोया चाप की रेसिपी। इससे पहले मैंने तंदूरी सोया चाप की रेसिपी अपलोड की थी, तो मुझे व्यूवर्स की डिमांड आई थी कि मैं क्रिस्पी सोया चाप की रेसिपी उन्हें सिखाऊं। तो चलिए शुरू करते हैं आज इसे बनाना। क्रिस्पी सोया चाप बनाने के लिए हमें चाहिए सोया चाप की स्टिक। ये मार्केट में भी मिल जाती है और इसकी रेसिपी आप मेरे चैनल पर भी देख सकते हैं। इसके साथ ही हमें चाहिए हाफ कप मैदा, 3/4 कप दही और कॉर्नफ्लेक्स। ये बिल्कुल प्लेन कॉर्नफ्लेक्स है, ये 1 कप ले लें। हमें चाहिए कुछ मसाले जैसे कि हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, काली मिर्च पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और नमक, गरम मसाला पाउडर और चाट मसाला। इसके साथ ही लहसुन का पेस्ट 1 चम्मच। इस सोया चाप की स्टिक को हम ले लेंगे और इसे इस तरीके से कट कर लेंगे। पूरी कट नहीं करनी, कट मार्क इस तरीके से कर देंगे ताकि मसाले जो वो अंदर तक जा सके। इसी तरह हम सभी को कट कर लेंगे। मैंने सभी स्टिक को कट कर लिया है। अब हम इसमें दही डाल देंगे और अब इसमें हम मसाले डाल देंगे। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, काली मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लें और लाल मिर्च पाउडर भी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लें। गरम मसाला हम ले लेंगे 1/4 टीस्पून के, और चाट मसाला भी हम 1/4 टीस्पून ले लेंगे। इन मसालों को एक बार हम मिक्स कर लेंगे। यह बहुत ही टेस्टी लगती है, बिल्कुल KFC स्टाइल वाली लगती है। जैसे KFC में आप खाते हो चिकन, तो बिल्कुल वैसे ही टेस्ट आती है इसकी। तो ये वेजिटेरियन के लिए तो बेस्ट ही है, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, तो इसे ज़रूर ट्राई करें। अब हम इसमें नमक डाल देंगे और लहसुन का पेस्ट भी डाल देंगे और इन मसालों को भी हम एक बार मिक्स कर लेंगे। लहसुन का पेस्ट और नमक, इन सभी को अच्छे से मिक्स करके हम 1 घंटे के लिए इसे छोड़ देंगे रेस्ट के लिए। ये अच्छी तरीके से पूरी मैरिनेट हो जाएगी, इसलिए 1 घंटे के लिए इसे छोड़ दें। अब हम क्या करेंगे, कॉर्नफ्लेक्स ले लेंगे, थोड़ी थोड़ी कॉर्नफ्लेक्स लें और उसे हाथों से क्रश कर लें। इसे ग्राइंड नहीं करना क्योंकि हमें इसे बिल्कुल स्मूथ पाउडर नहीं बनानी है, इसीलिए हाथों से ही इसे क्रश कर लें थोड़ी थोड़ी ले करके। इस तरीके से सभी को हम क्रश कर लेंगे। ये मैंने सभी को क्रश कर लिया, ये छोटे छोटे टुकड़ों में। अब हम मैदा ले लेंगे, ये हाफ कप मैदा लिया है। इसे हमें अब घोल बनानी है। नमक डाल देंगे, नमक भी टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, कम ही डालें क्योंकि मैरिनेशन टाइम डाला था। और इसमें थोड़ी मात्रा में पानी डाल दें और पानी डाल के इसका एक घोल बना लें। ये देखिए, इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए, बिल्कुल स्मूथ सी पेस्ट बनाई है मैंने। अब इस स्टिक को हम ले लेंगे जिसे मैंने 1 घंटे के लिए छोड़ा था। अब इसे हम मैदे में इस तरीके से लपेट लेंगे। जो मैदे का घोल बनाया है इस तरीके से इसमें लगा लें और फिर कॉर्नफ्लेक्स है हम इस तरीके से इसमें घुमा देंगे। इस स्टिक को इस तरीके से घुमाते जाएं। ये बहुत ही टेस्टी लगती है, तो इस रेसिपी को आप ज़रूर से ट्राई करें। ये बहुत ही अच्छी स्नैक्स की रेसिपी है। सेम प्रोसेस है, मैदे में से लपेटेंगे, फिर हम कॉर्नफ्लेक्स में लपेटेंगे। इसी तरीके से सभी स्टिक को हम रेडी कर लेंगे। अब एक कढ़ाई में हम तेल गर्म करेंगे। तेल गर्म हुई है कि नहीं इस तरीके से हम चेक करते हैं। ये तुरंत ही ऊपर आ गई है तेल पे, तो इसका मतलब है कि तेल जो है वो गर्म हो चुकी है। तो अब हम इसमें फ्राई कर लेंगे।
गैस की फ्लेम को लो मीडियम पे ही रख के फ्राई करें, हाई पे बिल्कुल ना करें, नहीं तो कॉर्नफ्लेक्स जल जाएगी। लो मीडियम पे से पूरे चारों ओर से गोल्डन होने तक हमें फ्राई करनी है। बहुत ही क्रिस्पी और गोल्डन हो जाएगी इस तरीके से। चारों साइड से हमें इस तरीके से गोल्डन करनी है, आप देख लें। और उसके बाद इसे हम एक टिश्यू पेपर पे निकाल लेंगे और सभी स्टिक को हम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। ये स्टिक हमारी बिल्कुल रेडी हो चुकी है खाने के लिए। क्रिस्पी सोया चाप बहुत ही टेस्टी लगती है, तो इस रेसिपी को आप ज़रूर से ट्राई करें। पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स फैमिली वालों के साथ। और मेरे चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू।